अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे आप सब। और गाइज़, ये मेरी पहली वीडियो है जो मैं किसी ऐप पे बनाने जा रहा हूँ। तो गाइज़, आज आपको मैं एक बहुत ही अच्छे ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो गाइज़, बहुत सारे लोग होते हैं जो सिंगिंग वगैरह करते हैं, तो वो चाहते हैं कि अगर मोबाइल में कोई रिकॉर्डिंग वगैरह कर रहे हैं तो उसको इको साउंड इफ़ेक्ट वगैरह का होना ज़रूरी है उसके मोबाइल में। तो गाइज़, ये अपना बहुत ही अच्छा ऐप है काइन मास्टर। तो मैं इसमें अंदर जा रहा हूँ काइन मास्टर में। तो काइन मास्टर हम जैसे ही ओपन करेंगे तो फिर एक प्रोजेक्ट बनाए अपना जिस पे आप काम करेंगे। तो गाइज़, काइन मास्टर में किस तरह इको ऐड कर सकते हैं हम सब, तो मैं आज आपको उसके बारे में बताऊँगा। काइन मास्टर में हम किस तरह इको ऐड कर सकते हैं। पहले तो आप मीडिया में जाएँ, फिर आप जो भी इमेज वगैरह लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, लेकिन मैं एक जस्ट बैकग्राउंड दे रहा हूँ, वाइट बैकग्राउंड मैंने ये रखा। और इको किस तरह ऐड करेंगे आप, जस्ट मैं डेमो दे रहा हूँ। वॉइस पे मैं जा रहा हूँ, अभी यहाँ पर वॉइस लिखा हुआ है, तो मैं इसमें रिकॉर्डिंग करूँगा अपनी वॉइस में जस्ट डेमो के लिए। तो गाइस देखिए, लिसन करें। तुम्हारे आस्तान से ज़माना क्या नहीं पाता, तुम्हारे आस्तान से ज़माना क्या नहीं पाता, कोई भी दर से खाली मांगने वाला नहीं जाता, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। तो ये था एक जस्ट डेमो, इसको अभी प्ले करते हैं। तो इसका जो मैं पहले तो साउंड वगैरह साउंड करता हूँ मैं 148 पे, ठीक है। तो सुनते हैं मैं इतना रखूँगा 61। तो ये पहले का मैंने 61 पे रख दिया।